आज का वो लोग अपना बहुत ही लेट स्टार्ट होता है भाई। आज मॉडिफिकेशन में पूरा दिन लग गया भाई, परेशान हो गए भाई। तो स्टार्टिंग अपनी यहाँ से होती है भाई, फ्लैशर लगाते हुए डीआरएल में, क्योंकि वो अच्छा लग रहा था। फिर बाइक को पानी दिया, यहाँ पे छेद नहीं हो रहा था। छेद नहीं होने के बाद भाई हम इधर आ गए, हमारा काम चल रहा था भाई। इसके बाद ये वायरिंग वगैरह कर रहा था, ये लगने के बाद कितनी प्यारी लग रही थी। फिर क्यों आगे के जो भी जेड टेनर वाले वो साइड इंडिकेटर थे, उसमें कुछ लोचा हो रहा था। तो भाई लगाते लगाते रात हो गई, साला सबका मुंह लटक गया भाई। और ये तुम फ्लैशर चेक करो, फ्लैशर चेक करने के बाद भाई ये साइड इंडिकेटर चेक करो, जो कि भाई पूरे एक नंबर लग रहे हैं। फिर पापा इसको लेकर निकल गए और अभी तक भी नहीं आए। आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय, सी यू।